नमस्कार, मैं जागृति और आप देख रहे हैं दिल्ली 99। मथुरा से दिल्ली के बीच चौथी रेलवे लाइन का रास्ता साफ हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए नॉर्थ सेंट्रल रेलवे को बड़ी राहत पहुंचाई है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि 452 पेड़ TTZ यानी कि ताज ट्रेपेजोइडियम जोन में काटे जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए ये भी कहा है कि कटे हुए पेड़ों की भरपाई के लिए नए पेड़ लगाए जाएंगे और नए पेड़ों को पानी देने की व्यवस्था भी होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही ये भी कहा है कि सूखे पेड़ों को हटाकर नए पेड़ लगाए जाएंगे। और न्यूज़ अपडेट्स के लिए देखते रहिए दिल्ली 99।